like a Hellcat. हम लोगों के साथ बहुत, और हमारी बाइक जो है वो पंचर हो चुकी है और हम लोग खड़े हैं और हमारे जो साथ वाले वेट कर रहे हैं हम लोग। चलो वो तो शुक्र है कि ज़्यादा दूर नहीं, मतलब 2-2.5 किलोमीटर की रेंज में एक पंचर वाले थे, तो वहाँ हम पहुँच गए हैं। तो भाई बड़ा मूड ख़राब हो गया। हम कहा यार ऐसे कहाँ जाएंगे अब, तो रास्ते में ना कोई पंचर वाला ना कोई कुछ, बाकी बाइक पंचर लग रही है हमारी ये। फाइनली चलो मिल तो गया, या नहीं तो बड़ी दिक्कत हो जाती, तो काफ़ी टाइम लगेगा हम लोग यार मसूरी पहुंचने में। यहाँ से 68 किलोमीटर है, 68 किलोमीटर है यार, का क्या करते देखते हैं। चलो गाइस यार हम लोग सहास्त्रधारा तो नहीं जा पाएंगे क्योंकि यार टाइम थोड़ा ज़्यादा हो गया, इसलिए हम लोग जा रहे हैं मसूरी तरफ। वहीं अपना कैंपिंग वगैरह करेंगे और अर्ली मॉर्निंग वहाँ से निकलेंगे सहास्त्रधारा के लिए। तो मिलते हैं आप लोगों को मसूरी में, कैंपिंग करेंगे हम लोग। आई होप हो जाए तो अच्छा रहेगा।
ये मसूरी है भाई, मसूरी। ये कश्मीर भी फेल कर रखा है भाई इसने तो। वहाँ तो खाली बर्फ़ गिर रही है, यहाँ देख लो क्या ही धुंध हो रही है। टॉप पे आ चुके हैं हम लोग। अभी भी इससे ऊपर भी जाना है, 5 किलोमीटर अभी और 5-6 किलोमीटर। हमारे दिलीप भाई की तो हालत ख़राब हो चुकी है। ये हमारा रूम है यार, इस तरफ। ये हम लोगों ने रूम लिया यार। प्रॉब्लम में क्या और क्या करें यार, लेना पड़ा हम लोगों को। ऊपर तो जा नहीं पाए तो हम लोगों को यहाँ रूम लेना पड़ा। एक इस तरफ और एक इस साइड है, दूसरी तरफ एक रूम और है। 2 रूम लेने पड़े हम लोगों को। ये ऊपर मसूरी में जाने दिया नहीं, कि कह रहे यार वहाँ पर काफ़ी बादल वगैरह है, तो इसलिए से पुलिस वालों ने मना कर दिया जाने से। चलो कोई नहीं, कैंपिंग तो हम आगे करेंगे। तो आप लोगों को मैं दिखाऊंगा ये कैंपिंग का। तो गाइस फॉलो कर लो। जय बाबा जी। ये टेंट लगा के सो रहे। टेंट के नाम पे ये 5 स्टार होटल में बैठ के सोए। देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो ना, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना, देख रहे हो भाई इस बंदे को। भाई ये देख, मतलब कुछ समझ में ही नहीं आ रहा कि क्या चल रहा है। फाइनली हम मिस्टेक कर चुके हैं। तो यार क्या करें यार, पूरा मूड खराब हो चुका है। ना हम लोगों को कैंपिंग हुई ना कुछ हुआ। बट अभी नीचे जाएंगे तुम्हारे तो कैंपिंग करेंगे। एक्चुअली यार ऊपर काफ़ी बादल वगैरह हो चुके थे, तो ऊपर सिक्योरिटी या पुलिस वालों ने मना कर दिया कि भाई ऊपर जाना अच्छा नहीं है अभी, तो आप लोग मत जाएं। तो इसीलिए हम लोग यार गए नहीं और नीचे हम लोगों को होटल में रहना पड़ा। गाइस तो कोई बात नहीं, आगे हम आप लोगों को नीचे कैंपिंग का मज़ा ज़रूर दिलाएंगे। कैंपिंग वगैरह नीचे करेंगे, ठीक है गाइस। बारिश हो रही है खूब दबा के बारिश हो रही है यार। हम लोगों को निकलना था यहाँ से मसूरी से, तो बारिश हो रही है दबा के। अभी तो लगता है काफ़ी देर तक बारिश होगी यार। एक्चुअली बारिश तो हम जब से आए हैं जब से हो ही रही है, कल रात से ही। पैकिंग चल रही है, निकलने का टाइम हो चुका है। पैकिंग हो रही है फुल। तेरी हो गई, तेरी हो गई, होगी सब होगी। दिलीप पैकिंग कर रहा है। गीले गीले सारे कपड़े गीले हो चुके हैं भाई दिलीप। यार ब्रेकफास्ट आ चुका है, ब्रेकफास्ट कर ले हम लोग। फिर उसका निकलना है हम लोगों को, यहाँ से निकलना है यार आगे के लिए, चेकआउट करना है। ये सब भी खा रहे हैं, थोड़ी प्लेट में निकाल के रखते हैं। हाँ प्लेट में क्या खा लिया भाई? हाँ भाई बस खा रहे हैं। लेट हो गया काफ़ी है ना, बस लेट कर दिया इन लोगों ने फोटो क्लिक करने के। भाई पहले क्या लंच ब्रेकफास्ट ही लेट आया है। और भाई क्या खा रहा है बॉडी बिल्डर? फुल मौज आ रही है बिल्कुल। ये मेरा है, ठीक है, ये मेरा थोड़ा और दिया, ठीक है। मुझे तो फिर उसके बाद निकलते हैं हम लोग, क्योंकि बारिश तो बहुत हो रही है। देखो पीछे बारिश देख रहे हो, भीग जाएंगे, इतनी बारिश हो रही है। ओ इतनी बारिश हो रही है, देखो। 5 मिनट में निकल जाएंगे हम लोग यहाँ से। मौसम तो बहुत ख़राब हो चुका है यार, बारिश हो रही है दबा के बारिश हो रही है, देख रहे हो। इस मौसम तो ऐसा हो गया, बस क्या ही करें। जाने का मन भी नहीं कर रहा, पर जाना भी पड़ेगा। देख रहे हो मौसम कैसा हो गया पूरा।
लोग यार पता नहीं कैसे रह लेते हैं यार इतनी ज़्यादातर 365 दिन ऐसे ही मौसम रहता होगा बिल्कुल। बाकी हम लोग यहाँ पैकिंग वैकिंग कर ली है, ये सब सामान वगैरह बाइक पे सब वो कर रहे हैं। डलने हवा आएगी और उतरेंगे टायर में, तैयार हो रहे हैं निकलने के लिए। इस पे चढ़ानी है बाइक, बाइक चलाने वालों की हालत ख़राब है, कह रहे हैं इस पे चढ़ाएंगे कैसे, बहुत ऊपर है यार। ये देखो, ये देखो, देख रहे हो ऐसे, ये चीज़ है। और वो कैंपिंग के लिए यहाँ पर जैसे आप पैसे पे करके आप कैंपिंग कर सकते हो। भाई निकल लो, बारिश कम हो गई है। We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. Somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Take us so long. Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayers been answered in my darkest time. 'Cause now I found you. लोगों ने अभी एक और है, एक और है। हाँ तो सही लेग्स का वर्कआउट हो रहा है सही। 3-4 बार बंदा ऊपर चला जाए। ये देखो, ए भाई एक और है, ये भी चढ़ना है। पैसे दे दो, हम वापस कर नहीं देते हैं। होगा बहुत सही है। और क्या बादल ही। चलो हाँ तो गए ऊपर। तो गाइस अगर आप लोगों को अपना पेट्रोल बचाना है वापसी में आते वक्त के लिए, तो गाड़ी को बंद कर दें, बाइक बंद करके लेके आएंगे, बहुत अच्छा रहेगा। 40-50 की स्पीड पे चलेगी, तब भी पेट्रोल भी बचेगा। ये अच्छा आइडिया है, बिना किसी पेट्रोल के नीचे उतर रही है बाइक। स्कूटी देख लो, 40 की चलती, 40-50 की स्पीड।
laid on the carpet, eye to eye, glistening. No, I saw it. I saw it. You're golden, golden. Honestly, you know it. Me under the street light at the end, so I could show you. You're golden, golden. Honestly, you're glowing. Me under the mezzanine, just so that I could show you. You're golden. Hey, you're golden. You're golden. You're golden. Golden. You're golden. Yeah, you're golden. You know it. Yeah, you're golden. Golden. ये फंसी वादियाँ, ये खुला आसमां, हो गए हम कहाँ। और डीके ये खुला आसमां। Show you golden, golden. Honestly, you know it. Me under the me under the golden. Hey, you're golden. You're golden. Hey, you're golden. Golden. क्योंकि तुम ही हो आज की 2 मूवी का। चल ठीक है, शुरू हो जा। क्योंकि तुम ही हो मेरी, तुम ही हो मेरी आशिकी, तेरे लिए हर रोज है जीते। अरे गाना तेरे लिए ही जिया मैं खुद को जो यूं, तेरे बिना क्या मसूद तेरा सागर हो। पैर लगा दो, ठीक है, पैर लगा दो, पैर लगा दो, पैर लगा दे। चल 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 छोड़। अबे गोल्डन को हाँ नहीं तेरे बिना हर सांस पे नाम तेरा। देख रहा है, देख रहा है, देख रहा है, पैर लगा नहीं होता, देख रहा है। क्योंकि तुम ही आजा, चलो आ जाओ।
दुकान पे चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आजा आजा। जा रहे हैं सहास्त्रधारा देहरादून में। यहाँ से 15 किलोमीटर 11 किलोमीटर दिखा रहा है। और तो सहास्त्रधारा पे मिलते हैं आप लोगों को, वहाँ नहाएंगे वगैरह, मज़ा आ जाएगा वहाँ पर फुल। बस 5 मिनट और है, 5 मिनट और सहास्त्रधारा। ओह आराम से थोड़ा काम चल रहा है यहाँ पर, कंस्ट्रक्शन का ये ब्रिज बन रहा है। ये बैठ सकते तेरी ये क्या हो रहा है? वो आ रहे दोनों, फुल मौज चल रही है, मौज। आगे चला आगे। हाँ पीछे सबसे ऊपर रख, सबसे ऊपर खोल, सबसे ऊपर वाले में खोलना। ऊपर कहने का तो सबसे बड़ी चैन होती है जो यार।
निकल गया। चल चलो भाई चलो, चलते बनो। अरे मौज कर दी। देख रहे हो फुल मजा आने वाला है। अभी लगाओ टेंट, पहले टेंट लगाओ उसके बाद काम करेंगे। पहले टेंट उसके बाद कुछ और आगे चलते चलो गाइस, मौज आने वाले। वहाँ टेंट लगाने वाले, वहाँ उस जगह मजा आ जाएगा। चलो भाई चलो, आ जाओ आ जाओ। अरे चल, पहले खाना खाने के बाद बनाएंगे, अभी नहीं। और नहाने के बाद आराम से, नहाने के बाद मैगी बनाएंगे। अपन लोग अभी चलेगा ऐसी, चलते बनो। जिंदगी जा जिंदगी। यहाँ से चलो, ऊपर से वैसे वैसे क्रॉस करो, वैसे सीधे। इसमें तो चलेगा, इसमें से चलने, इसमें से चलो गाइस, जल्दी फटाफट फटाफट। अरे ऐसे चलना, यहाँ से सामने से नहीं, यार बह जाएंगे, बह जाएंगे, बह जाएंगे वहाँ से तो। यार इधर पानी ज़्यादा, यहाँ से निकल जाएंगे। वो देख के, और देख के आजा आजा आजा। आधे, अरे इधर से आराम से देना। वैसे वैसे निकलना पड़ेगा फिर, है? आ जाओ। फाइनली यार टेंट लग चुका है। बहुत ही दिक्कतों और मुसीबतों के बाद ये हमारा टेंट लग चुका है। और अंदर से आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। ये है हमारा अंदर से, ये सारा सामान इसके अंदर, और हम लोग बाहर। और यहाँ चलेगी फुल मौज, मौज चलेगी, फुल मौज। अब यहाँ हम फुल नहाएंगे, मौज करेंगे फुल। चलो गाइस, तो अब रेडी रहते हैं, रेडी टू गो। एक रोबोट और आते हुए, और वो आ रहे, एक रोबोट आ रहा है। फुल मजा आ रहा है दोस्तों, मजा, फुल मौज। गाइस इधर पहाड़ भी चटके हुए हैं, देख रहे हो। मौज आ रही है, मौज आ रही है। मैगी कह रहा है बनाने। ये देखो, ये पहाड़ में डाला, ये पानी, ये देखो पहाड़। फुल मौज, देख रहे हो पीछे की तरफ, और ये इस तरफ। ओम शंकरा देवीनाथ शंकरा। नहा लेते हैं, उसके बाद मिलते हैं आप लोगों को। भाई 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 भाई, अरे चप्पल पकड़ ले, चप्पल चप्पल गई। वो पकड़ सकता है। गई चप्पल तो गई तुम्हारी, चप्पल तो गई, चप्पल तो गई तुम्हारी। तो आप लोग आ सकते हो, यहाँ पर बहुत अच्छी जगह है। नहाने के लिए भी मज़ा आएगा, फुल नहाने में। फुल पानी यहाँ से पूरा, उधर से पानी बहता है ऊपर से। और ये देखिए कहाँ पर, इस तरफ पूरा पानी पानी है इधर, इस तरफ से पूरा पानी पानी है। ये देखो पूरा ऊपर बादल भी दिख रहे होंगे आप लोगों को ऊपर की तरफ। और अपना खाने पीने के लिए
इधर है, खाना पीना खा सकते हो। हे गाइस मज़ा आ गया। पर देखो टेंट में हमारे गोल्डन दादा भी है। हमारा मैगी का इंतजाम कर रहे हैं, थोड़ा सा मैगी बनाएंगे ये। और यहाँ हमारा ये चूल्हा लग गया, गैस चूल्हा, ये इसमें खाना बनेगा। मैगी बनाएंगे हम लोग। अब मैगी खा लेते हैं, थोड़ा सा यार भूख भी लग रही है। अब 1 बज गया है। मज़ा तो